वेलकम टू ऑल ऑफ यू ऑन लर्न टाइपिंग। जैसा कि आपको पता होगा कि सीजीएल और सीएचएसएल 2021 की टाइपिंग डेट्स आ चुकी हैं। सीजीएल का आपका टाइपिंग एग्ज़ाम होगा 4 और 5 जनवरी को और सीएचएसएल का 6 जनवरी को होने जा रहा है। ऐसे में हम लोग लेके आए हैं फ्री डेली टेस्ट और ये सारा ही टेस्ट क्या होगा, एग्ज़ाम पैटर्न पर बेस्ड होगा। यानी जो सीजीएल का टेस्ट होगा वो लगभग 2000 की स्ट्रोक्स का और सीएचएसएल का 1750 की स्ट्रोक्स का रहेगा। सीजीएल 15 मिनट में आप देते हैं और सीएचएसएल को 10 मिनट में देना होता है। और इसमें स्पीड कितनी चाहिए होती है, लगभग 27 और इसमें आपकी 35 प्लस। लेकिन आपको टारगेट क्या करना है, ये 27 नहीं, इसमें आप कोशिश करिए कम से कम मिनिमम 35-37 या इससे ज़्यादा, और यहाँ पे आप 45 प्लस टारगेट करके चलिए, ठीक है। तो टेस्ट कहाँ होगा, आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। टेलीग्राम का हमने लिंक भी दे दिया है। इसमें क्या होगा, एक सीजीएल का टेस्ट होगा, एक सीएचएसएल का होगा, इसके अलावा एक प्रैक्टिस सेट होगा। सीजीएल का टेस्ट और सीएचएसएल का टेस्ट एकदम एग्ज़ाम के लेवल के आसपास होगा और ये प्रैक्टिस सेट का लेवल ऊपर नीचे फ्लक्चुएट होगा। ये आपको प्रैक्टिस करवा के मजबूत करने के लिए है। जब भी ज्वाइन करते हैं चैनल को उसी दिन से आप टेस्ट देना शुरू कर सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप डे 1 से दीजिए, जब भी ज्वाइन करते हैं उसी टाइम से दीजिए, क्योंकि लेवल सेम होने वाला है। तो टेलीग्राम चैनल को आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। अब जो इसमें आप सॉफ्टवेयर यूज करेंगे वो सॉफ्टवेयर है टाइपिंग टेस्ट टीक्यू। इस सॉफ्टवेयर का हम लोग यूज करेंगे। और जिन्होंने कुछ और परचेज कर रखा है, सोनी वगैरह, इसके अलावा जहां आप कंटेंट को पेस्ट कर सकते हैं तो वहां भी दे सकते हैं। जहां पेस्ट करके कंटेंट को काम चला सकते हैं वहां भी दे सकते हैं। ये क्या है, सॉफ्टवेयर टाइपिंग टेस्ट टीक्यू फ्री है। और इसकी खास बात की ये है कि आपके एग्ज़ाम के लेवल का सॉफ्टवेयर है ये। इसमें भी आपको स्क्रॉल करने पड़ेंगे, हाइलाइट्स नहीं होंगे और करेक्शन अलाउड होंगे। आपके एग्ज़ाम में भी करेक्शंस अलाउड होते हैं। आप जब भी चाहें, ख़त्म होने के बाद, बीच में जब भी चाहें, आप कर्सर ले जाके करेक्शन कर सकते हैं। तो आप यहाँ भी कर सकते हैं। तो देखते हैं इस सॉफ्टवेयर, तो करना क्या है आपको, पहले इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करेंगे और फिर डेली आपको कंटेंट मिलेगा और कंटेंट के साथ आपको वीडियोस मिलेंगी। वीडियोस में क्या होगा, टिप्स एंड ट्रिक्स बताए जाएंगे जो स्पीड बढ़ाने के लिए होंगे। तो आपकी स्पीड कैसी बढ़ानी है तेज़ी से, इस पे लगातार वीडियोस आती रहेंगी। आइए देखते हैं कि सॉफ्टवेयर को यूज कैसे करना है। वैसे तो हमने उसे टेलीग्राम चैनल में पिन किया हुआ है, लेकिन अगर आप डाउनलोड करना चाहें तो यहाँ पे गूगल में सर्च करें टाइपिंग टेस्ट टीक्यू। फिर ये देखिए सबसे ऊपर ही आ जाएगा। इसमें आप फ्री डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, फिर आपका इस तरीके से डाउनलोड होना चालू हो जाएगा। इसके बाद हम इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर लेते हैं। बस ये स्टार्ट हो गया। फिर आप एक काम करिए, इसे रन कर दीजिए। ये सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया। अब हम क्या करेंगे, एक सादा सा पेज खोल लेंगे, टेक्स्ट पेज, फिर इस पेज सॉफ्टवेयर को ओपन कर देंगे। क्योंकि एग्ज़ाम में ऐसा होता है, लेफ़्ट में आपका कंटेंट होता है, तो आप इसको लेफ़्ट में ले जाके सेट कर दीजिए और बाकी एक टेक्स्ट पेज नोटपैड का खोल लीजिए। आइए फिर यहाँ पे देखिए ब्राउज का है, फिर ब्राउज पे हम लोग क्लिक करेंगे। ऊपर जो इनका दिया हुआ है ये इनका मैटर है और बाकी जो हम टेस्ट देंगे आप उसे
अपलोड करना है आपको, तो यहाँ टेक्स्ट फाइल पे क्लिक करिए, यहाँ पे सर्च करिए। फिर देखिए हमने तो डेट वाइज सब सेट कर रखा है, तो आपको अपने पीसी में जाके जहाँ भी टेस्ट होगा डाउनलोड होने के बाद, खास करके डाउनलोड्स में होता है, आप वहाँ पे जाके सेलेक्ट कर लेंगे। मान लीजिए सीजीएल का पहला टेस्ट देना है, तो ये ऐसे ओपन करेंगे, वैसे आपको तो सारे ही देने हैं। फिर ये खुल जाएगा, फिर यहाँ से हम टाइम सेट कर देंगे। सीजीएल के लिए 15 मिनट का टाइम होता है, तो 15 मिनट सेट करेंगे। सीएचएसएल वाले 10 मिनट का टाइम सेट करेंगे। यहाँ से स्टार्ट कर दिया। यहाँ पे स्पेस प्रेस करने को बोल रहा है, एग्ज़ाम में ऐसा कुछ नहीं होगा, डायरेक्ट स्टार्ट होगा। तो यहाँ पे हमने स्पेस प्रेस कर दिया। फिर देखिए यहाँ से हम टाइप करना चालू कर सकते हैं। ठीक है, ऐसे टाइप करने के बाद जब आपका हो जाएगा, सबमिट हो जाएगा। और नहीं तो आप बीच में भी अगर सबमिट करना चाहते हैं तो स्टॉप पे क्लिक करिए, ये आपका सबमिट हो गया। और इसके साथ क्या होगा, हम समय समय पर वीडियोस लाते रहेंगे कि आपकी स्पीड जो अटक रही है वो कैसे बढ़ेगी। नहीं अटक रही है तो प्रैक्टिस करते रहिए, स्पीड तो अपने आप बढ़नी है प्रैक्टिस के साथ। बाकी बीच बीच में कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स यूट्यूब पे आती रहेंगी। तो आप लोग टेस्ट देना शुरू करिए। थैंक यू, जय हिंद।